अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई हम जो कि आज आए थे ओनली ऑन एसके गोट फॉर्म पर हमारे निसार भाई के पास। और निसार भाई बहुत अच्छा शौक कराते हैं और कम से कम रेट में कराते हैं। निसार भाई के पास कुर्बानी के लिए भी कुछ जानवर आए हुए हैं अभी, और जो है तो शौक के बरबरी भी है और नासी में उसमें मेल भी है। चलो अपन निसार भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम निसार भाई। वालेकुम सलाम भाई। निसार भाई, आज की वीडियो में अपने पास कितने जानवर है देने के लिए? आज के वीडियो में 8-10 है, 10-12 है कम से कम। 10-12 जानवर जी भाई। तो कुर्बानी के लिए है या कुछ शौक के लिए भी शौक है? के लिए भी है, बड़ा मेल कुर्बानी के लिए भी है। हमारे भाई भी आए थे अभी बॉम्बे से आए थे। कुर्बानी के लिए माल लग रहा था भाई को और शौक को भी लग रहा था। हाँ, भाई को मैं बताया था वीडियो, मेल की पसंद आई थी, हाँ, लेके आना। मेल पसंद आया था भाई को, अब देखते हैं इंशाल्लाह। चलो अपन एक एक से जानवर देखते हैं इंशाल्लाह। पहले स्टार्ट कहाँ से करते हैं? यहाँ से कर दो ना। ये क्या डिटेल पे है फीमेल? ये 2 दांत पट लगा रही भाई, डार्क कलर में है और मेल किट से उसके नीचे। ये वाला क्या? जी माशाल्लाह, मादी बहुत अच्छी क्वालिटी में है, नासी कलर में है। जी भाई। स्पॉट वो भी खुले स्पॉट में है मादी। और ये वाली? ये 4 दांत पे है, थोड़े नॉर्मल खुले कान में, मगर रिजल्ट में अल्हम्दुलिल्लाह है। रिजल्ट अच्छे है ना? रिजल्ट अच्छा। और आज ही ये बकरे से लगी हो। कौन से? ये वाले? ये नासी बड़े बकरे से लोड। बहुत गर्म है माशाल्लाह। बहुत गर्म बकरा भाई। रिजल्ट कैसे है बकरे के? रिजल्ट अल्हम्दुलिल्लाह गारंटेड है रिजल्ट उसका भाई। मिल जाएंगे वीडियो, मिल जाएंगे रिजल्ट के सब वीडियो मिल जाएंगे। किसी को अगर शौक को लगता है तो रिजल्ट लेंगे, अगर कुर्बानी को लगता है तो रिजल्ट तो नहीं लेंगे। बेशक बेशक। और खूबसूरत जानवर है कुर्बानी के लिए, बहुत माशाल्लाह। हथियार वो भी बहुत अच्छे है। सिंह सिंगार में हथियार में बहुत माशाल्लाह भाई। देखो मेरे माशाल्लाह, बहुत एग्रेसिव बकरा भाई। ये क्या देख के लड़ाई के लिए भी काम आएगा भाई। हाँ, किसी को लड़ाई को लगता है हथियार इतना गर्म है भाई, वो छाती में बाल घस जाओ रस्सी से घुमा घुमा गर्दन। ये वाले? हाँ, इतना गर्म है। और हथियार में माशाल्लाह है। नहीं देखो ग्रोथ चालू है और सिंह की हथियार की इसकी माशाल्लाह। और डार्क नासी में, डार्क नासी में खुले स्पॉट में है मेल। जी भाई। और ये इसकी क्या डिटेल है भाई? ये तीनों तोता परी तो दोस्त से बात हुई अपने। अच्छा, इंशाल्लाह देखेंगे, अगर वो 2 बोले दे देंगे। ये पूछ रहा हूँ मैं। ये वाले ये मेल बच्चे है ना भाई, ये 6-7 महीने के बच्चे है। 6-7 महीने का? सिक्के देखो उसके, खड़े सिक्के एकदम अल्हम्दुलिल्लाह। खड़े सिक्के में। और ये तोतापरी की बात हुई हुई है? बात हुई भी दोस्त। ये लोड है खाली है? तीनों मादिया तीनों खाली होंगे भाई, लोड भी रहे तो खाली बोल के देंगे। बाजू तो 3-4 मेल है रखे हुए, कोई भी मेल से लगा सकते हैं। ये तो हमारे अजीज दोस्त है अंबड़ के तबरेज भाई। अच्छा, उनकी मेल है ये बॉम्बे भेजने का। ये हाँ, मुंबई भेजना थी, वो गाड़ी वालों की प्रॉब्लम की वजह से हो गया ना, यहाँ रुकना पड़ा। यहाँ होल्ड कर दिया अपन उनको। हाँ, अभी माल भी जो है तो पूरा सब जगह सब फॉर्म पे भरे हुआ था। निसार भाई को फोन करे, निसार भाई का बहुत बहुत शुक्रिया। निसार भाई ने रखे और माशाल्लाह निसार भाई ने देखो फीड वो भी माशाल्लाह पूरा फुल रखे बकरों के वास्ते। जो कंडीशन में बकरे आए थे उससे बेहतर कंडीशन में यहाँ दिख रहे माशाल्लाह। माशाल्लाह दिख रहा है। और भाई ये देखो ना, इसकी पेटी देखो माशाल्लाह। तो निसार भाई अपने पास माल आते जाता रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। तो किसी को अगर रिक्वायरमेंट पे अगर बकरे लगे कुर्बानी के लिए इंशाल्लाह सब करवा के दे देंगे। अरे बेंटम बर्बर है ज़ेन। अच्छा, जो लगा वो अपने पास मिल जाएगा इंशाल्लाह दे देंगे। ऑल ब्रीड में काम करते अपन। ऑल ब्रीड में। और निसार भाई ट्रांसपोर्ट का कैसा रहेगा यहाँ से? ऑल ओवर इंडिया करा देंगे इंशाल्लाह। ऑल ओवर इंडिया। और ये बकरे भी अगर किसी को पसंद आते ट्रांसपोर्ट भेज देंगे इंशाल्लाह। वो भी ट्रांसपोर्ट किसके साथ? अपन दे देंगे भाई। अपन दे देंगे कर। जी भाई। भाई कुर्बानी के काम का है और ब्रीडिंग के काम का भी मेल है। और किसी को अगर मुंबई में लगता है मेल हथियार के लिए तो माशाल्लाह बहुत अच्छा है। और फाइट के लिए भी सही बकरा है। सिंह सिंगार देखो। हमारा सिंह माशाल्लाह हथियार के अच्छे है। सिंह सिंगार में ऐसे बड़े सिक्के के मेल तो बहुत कम बचे भाई। बहुत कम बचे बड़े सिक्कों के मेल। आए माशाल्लाह। भाई जो भी मारता नहीं हो भाई, इंटरेस्टेड है, मैं भाई का नंबर दे रहा हूँ, उनसे कांटेक्ट करिए। हमारे निसार भाई है, मारता नहीं अपने को। गरीब मेल है निसार भाई, बहुत गरीब। गरम हो गया फीमेल हो गया वास्ते नहीं, हमेशा वैसे गर्म ही रहता भाई। उसके नजदीक को जाता है उसको मारता है बस बोल के। माशाल्लाह। एक मिनट निसार भाई से पकड़ो। माशाल्लाह सिक्के देखो कितने मोटे सिक्कों में। ग्रोथ चालू है अभी इसके यहाँ। हाँ, वो तो दिख रहा है इंशाल्लाह।
अभी तो और बड़े सिक्के करेंगे बहुत बड़े करेंगे अभी। और अगर किसी ने अगले साल के वास्ते रखा तो माशाल्लाह फिर तो देखने की चीज देखने बनेगी। टाइम नहीं है, पलटी के लिए भी सही बकरा है भाई। क्या बोले? पलटी के लिए भी सही बकरा है। वही बोल रहा हूँ मैं। तो निसार भाई अपना लोकेशन कैसा रहेगा? अपना लोकेशन औरंगाबाद महाराष्ट्र है भाई। औरंगाबाद नारेगांव के बैक साइड। कहाँ पे? नारेगांव के बैक साइड है। नारेगांव के बैक साइड में औरंगाबाद महाराष्ट्र। औरंगाबाद महाराष्ट्र। भाई किसी को भी बड़े हथियार में शौक है, निसार भाई के पास आइए और मेल देखिए, कांटेक्ट करिए उनसे। और फीमेलों में उसमें भी किसी को भी चाहिए उनसे कांटेक्ट करिए। और जो चीज का जो माल का भी रिक्वायरमेंट है भाई अवेलेबल करके दे देंगे इंशाल्लाह। एकदम रीजनेबल प्राइस में। एकदम रीजनेबल प्राइस में। और माशाल्लाह भाई एकदम